तो दोस्तों क्या आप भी अपने स्क्रीन पे सेट करना चाहते हैं कुछ इस प्रकार का लाइव वॉलपेपर। तो दोस्तों आपको अपने प्ले स्टोर में एज लाइटिंग नाम का एक ऐप सर्च कर लेना है एंड सिंपली उस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। एंड मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, तो मैं आपको सिंपली ओपन करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको लाइव वॉलपेपर वाले सेक्शन में चले जाना है एंड यहाँ पे आपको मैजिकल लाइव वॉलपेपर पे टच करना है। एंड जैसे ही दोस्तों टच करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। एंड दोस्तों जैसे कि मैं गैलेक्सी वाला ये वाला लगाना चाहता हूँ, तो मुझे यहाँ पे टच करना है। एंड दोस्तों इस पर जैसे ही मैं टच करूँगा ये देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस मेरे सामने आ जाएगा। एंड दोस्तों जैसे ही मैं यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करता हूँ, ये वॉलपेपर देखिए सिंपली यहाँ पे लग चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।